हमने खरीदा 11 साल पुराना iPhone 5s और ये है एप्पल का सबसे लेटेस्ट iPhone 15 Pro Max और इसके साथ एप्पल ने पहली बार लाइटनिंग केबल को दिया था। आज एप्पल के पास 3 बड़े बड़े कैमराज हैं, लेकिन इसमें सिर्फ एक। तो चलो देखते हैं इन 11 सालों में एप्पल की कैमरा क्वालिटी किस लेवल पे बढ़ी है। इस iPhone 14 Pro Max की क्वालिटी मस्त है, लेकिन उस टाइम के हिसाब से इसका भी कोई तोड़ नहीं। बाकी आज एप्पल फीचर्स, पावर एंड डिस्प्ले के मामले में इससे बहुत आगे निकल गया है। रही बात प्राइस की, तो उस पर भी एप्पल ने खूब काम किया है। ये 50,000 रुपए का था और ये आज 1.5 लाख रुपए का है। अब iPhone 15 Pro Max कितने का होगा नीचे कमेंट में बताओ।